Hi, hello, namaskar, and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farm. जी हाँ, जो आप बकरा अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसका नाम फुटबॉल है और माशाल्लाह से जैसा नाम है वैसे ही साइज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं इसकी लटकन, इसकी साइज़, इसकी खूबसूरती बेइंतहा खूबसूरत माशाल्लाह। अब मैं आपको वो वीडियो की फुटेज दिखाऊंगा जब ये कुछ 9 महीने पहले मेरे पास आया था। अब आप देख सकते हैं, आई डोंट थिंक सो 9 मंथ्स भी हुआ रहेगा। ये दिसंबर एंडिंग या जैन 2019 में आया था, तो आप पकड़ के चलिए कि ये अप्रॉक्सीमेटली 7-8 महीने पहले की फुटेज है और ये करंट फुटेज है माशाल्लाह। मैं सिर्फ इतना बोलना चाहूँगा कि ये सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार रब्बुल आलमीन का करम है और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, जिसने हमारी मेहनत का फल दिया माशाल्लाह। 6 दांत, 37.5 इंच हाइट और माशाल्लाह से मुंह से खा के, जी हाँ मुंह से खा के 1995 केजी के ऊपर ये बच्चा खड़ा है। बेशक इज़्ज़त और रिस्क देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। ये साल 2019 के कुर्बानी के लिए बेहतरीन बच्चा है माशाल्लाह। टॉप ऑफ द लाइन प्योर कोटा, खड़े सिक्के, लंबे कान, माशाल्लाह से लंबी बॉडी और माशाल्लाह से मुंह से खा के कंप्लीट फुटबॉल। इसके करंट ओनर का नाम निखिल भाई है। मैं इनका नंबर सब्सक्रिप्शन में दे दूंगा। जिस किसी भाई को भी इसको ख़रीदने में इंटरेस्ट हो वो डायरेक्टली निखिल को कॉल कर सकता है, और आप में से जिस किसी को भी ये बकरे को लाइव देखना है वो डायरेक्टली हमारे फार्म पे आके लाइव देख सकता है। हमारा फार्म शिवापुर में स्थित है, जो पूना में है। प्लीज़ सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आने से पहले मुझे एक बार कॉल कर लेना, ताकि जब आप आए मैं पर्सनली अवेलेबल रहूँ आपको बकरे दिखाने के लिए। मेरा मोबाइल नंबर है 9821630118। अल्हम्दुलिल्लाह इसको छोड़ के हमारे पास 2019 के लिए 10 से 15 टॉप ऑफ द लाइन, टॉप मोस्ट क्वालिटी हैवी कोटे अवेलेबल है, जो सब के सब माउथ फेड है, नो भराई एट ऑल। अगर आप चाहें तो 2020 के लिए भी अपना बकरा बुक कर सकते हैं। हमारे पास 2020 के लिए कम से कम 10 से 15 बच्चे अवेलेबल हैं, 2 दांत, 4 दांत, 6 दांत में भी। तो आप चाहें वो बकरे भी आप बुक कर सकते हैं, और आपको 2020 के बुकिंग के लिए इंस्टॉलमेंट ऑप्शन भी मिल सकता है इंशाल्लाह। और अगर आप 2019 के लिए बुकिंग करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह ईद तक की पलाई भी आपके लिए फ्री होगी। तो सिर्फ एक बात बोलूँगा, माशाल्लाह बेहतरीन बच्चा है। आपको चाहिए तो जल्द से जल्द इसको बुक करें। एट लास्ट, थैंक यू वेरी मच for watching and liking our videos. Take care and see you soon inshallah. Allah Hafiz.